हेलो अरे आता पातरू सेले आता पातरू सेले धानिया जहिया याबे अतवार अरे आता पातरू सेले आता पातरू सेले धानिया जहिया याबे अतवार हमर छूटेली हल माटी में मिला बस हो कि तकिया से घेर देबेली अहो कि तकिया से घेर देबेली अरे अत पातरू सेली अत पातरू सेली धानिया जहिया याबे अतवार हमर छूटेली हल माटी में मिला बस हो कि तकिया से घेर देबेली अहो कि तकिया से घेर देबेली सोचले रही आई लव यू कहब सोचले रही आई लव यू कहब तले दोस्त डाले भागल हो तले दोस्त डाले भागल कितना दिन से गोलाई के रही फेरा में हम लगल कितना दिन से गोलाई के रही फेरा में हम लगल सोचले रही आई लव यू कहब सोचले रही आई लव यू कहब तले दोस्त डाले भागल हो तले दोस्त डाले भागल सोचले रही आई लव यू कहब सोचले रही आई लव यू कहब कतना दिन से ये गोलाई के रही फेरा में हम लगल कतना दिन से ये गोलाई के रही फेरा में हम लगल सोचले रही आई लव यू कहब सोचले रही आई लव यू कहब तले दोस्त डाले भागल ओ तले दोस्त डाले भागल कतना दिन से ये गोलाई के रही फेरा में हम लगल सोचले रही आई लव यू कहब सोचले रही आई लव यू कहब। हेलो प्रणाम भोजपुरिया लोग सबके प्रणाम करते हैं भाई बहन बाबू माई सबके हम गायक डब्लू राजा हमारे फिलहाल में भी बोल बम के सॉन्ग होता एचडी वीडियो एकदम जबरदस्त भोजपुरी के नंबर 1 सॉन्ग मतलब कि सबसे हिट भोजपुरी के सबसे अलग तो प्लीज एक बार शेयर करिए आप लोग और आशीर्वाद दीजिए प्यार दीजिए अपन ऐसी बनी रही डबल ऊपर एक दिन न एक दिन दिखाई रहा सबके कि होला क्या भोजपुरी में बहुत सारे लोग आने की कुछ भी गा के निकल जाता हूँ बट वो कितने दिन तक रहेगा वो अगर कोई भी इंसान अगर डायरेक्ट वो पौधे के फूटी पकड़ता है ना तो जल्दी नीचे टूट के गिरता है बट जो सूर पकड़ के जो उसका जड़ है ना अगर जड़ पकड़ के धीरे धीरे तना पकड़ते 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 डाली पकड़ते पकड़ते अगर ऊंचा जाए ना तो वो भी गिरने वाला नहीं है बट हम उसी तैयारी कर रहे हैं कि नीचे से लेके ऊपर तक जाएं बट डायरेक्टली नहीं ऊपर अगर डायरेक्टली ऊपर चढ़ जाएं तो डायरेक्टली कब गिर जाएंगे कोई ठिकाना नहीं है बट मैंने नीचे से शुरुआत की है तो आप लोग प्यार आशीर्वाद अपने बनाए रखिए अपने भाई पे डब्लू राजा पे प्रणाम भोजपुरिया जय हो।